कभी सोचा है कि बर्फीले इलाकों में रहने वाले जीव सर्दियों की कपकपाती ठंड में कैसे जिंदा रहते होंगे। वेल अगर बात की जाए मेढक की, वे अपने शरीर को पूरी तरह से फ्रीज करके एक तरह से हाइबरनेशन में चले जाते हैं और बर्फीले इलाकों में रहने वाले ये टर्टल्स भी कुछ ऐसा ही करते हैं। असल में हाइबरनेशन एक ऐसी फॉर्म होती है जिसमें जीव अपने शरीर को पूरी तरह से डीएक्टिवेट कर देता है, यानी उसके हार्ट को छोड़कर बाकी पूरा शरीर काम करना बंद कर देता है। लेकिन इन बर्फीले इलाकों में सभी जीव ऐसा नहीं कर पाते। इन्हें इस कपकपाते ठंड में अपना पेट भरने के लिए काफी दूर तक चलना पड़ता है। यहाँ तक कि ये वुल्वरीन तो खाने की तलाश में दिन के 30 किलोमीटर से भी ज्यादा चलता है।